हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज मैं आपको सर्दी, खांसी और कफ का देसी इलाज बताने जा रहा हूँ, जिसमें 3 औषधियों का मिलाकर एक चूर्ण बनाना होता है। अगर दोस्तों आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल का बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए, क्योंकि ऐसे हेल्थ टिप्स वीडियो मैं डेली अपलोड करता रहता हूँ। तो चलो दोस्तों, चलते हैं आज के इस वीडियो पर। इस चूर्ण की मदद से सर्दी, खांसी और कफ जल्दी ठीक हो जाता है। दोस्तों, कई इलाज के बाद भी खांसी और कफ जैसी समस्या दूर नहीं होती है, लेकिन मेरे इस वीडियो की मदद से आपको खांसी और कफ से जल्दी छुटकारा मिल जाएगा। तो दोस्तों, आज मैं आपको खांसी और कफ को हमेशा के लिए ठीक करने वाले देसी चूर्ण के बारे में बताने जा रहा हूँ, जिस चूर्ण को आयुर्वेद का सबसे उत्तम चूर्ण माना जाता है। दोस्तों, मैं जिस चूर्ण की बात कर रहा हूँ उसका नाम त्रिकटु चूर्ण है। तो दोस्तों, त्रिकटु चूर्ण यानी कि 3 औषधियाँ एकत्र की जाती है और जो चूर्ण बनता है उसे त्रिकटु चूर्ण कहते हैं, जिसकी मदद से हम सर्दी, खांसी और कफ जैसी बीमारियों को जल्दी ठीक कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं इस पाउडर को बनाने में किन 3 जड़ी बूटियों का इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें अदरक, काली मिर्च और पिपर का इस्तेमाल किया जाता है। इन तीनों जड़ी बूटियों को मिलाकर चूर्ण बनाया जाता है। यह चूर्ण आयुर्वेदिक दुकान में भी मिल जाता है, लेकिन इसे घर पर बनाने से ज़्यादा फायदेमंद होता है। इस चूर्ण को 1 चम्मच गुनगुने पानी में डुबोकर दिन में 1 या 2 बार पिए। चूर्ण लेने से सर्दी में काफ़ी राहत मिलती है। इसके अलावा इस चूर्ण को शहद के साथ भी ले सकते हैं। 1 चम्मच और 2 चम्मच शहद को मिलाकर चाटने से खांसी में लाभ होता है। जिन लोगों को भूख नहीं लगती उसे भी इस चूर्ण से लाभ मिलता है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तो दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। आइए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।